चलिए खबरों में आगे बढ़ेंगे, जहां बेमौसम बारिश और ओलावृष्टि ने किसानों को परेशान कर दिया है। किसानों के खेत में लगी हुई गेहूं की फसल समेत अन्य फसलें ओलावृष्टि के कारण बर्बाद हो गई हैं। छिंदवाड़ा समेत ग्रामीण क्षेत्रों में 2 दिनों में आई बेमौसम बारिश ने किसानों की चिंता को बढ़ा दिया है। किसानों की फसलों को बर्बाद कर दिया है, जिससे किसान अब परेशान और चिंतित है। बता दें कि क्षेत्र में कई किसान कर्ज की मार झेल रहे हैं। मौसम बारिश के चलते किसान चिंतित और परेशान दिखाई दे रहे हैं। 2 दिन हुई लगातार बारिश में ओलावृष्टि और हवा तूफान के चलते गेहूं की फसल जो बर्बाद होते हुए दिखाई दे रही है। हम इस वक्त मौजूद है किसान के खेत पर और तस्वीरों पर भी आप साफ तौर पर देख सकते हैं। ओलावृष्टि और हवा के चलते जो गेहूं की फसल है वो आड़ी हो चुकी है। जहां जहां हमारा कैमरा जाएगा आप वहां भी साफ तौर पर देख सकते हैं। किसान की जो फसल है वो खेत पर तो लगाई गई थी, लेकिन ओलावृष्टि और हवा के चलते किसान के खेत पे लगी गेहूं की फसल पूरी आड़ी हो गई है। हालांकि धूप निकलने के बाद जो फसल लगी थी वो सीधी भी हो चुकी है, लेकिन किसानों की जो लागत से उन्होंने लगाया था, उन्होंने सोचा था कि इससे अच्छा मुनाफा होगा, लेकिन किसानों की अब कर्ज से मारे परेशान किसान अब एक बार और चिंतित और परेशान होते हुए दिखाई दे रहे हैं। आइए हम बात करते हैं किसान से, कितना नुकसान हुआ है। जी, 5 एकड़ में गेहूं लगा था और 5 एकड़ में सरसों, समथिंग 2-2.5 एकड़ में चना, मसूर, बटरा लगा था। अचानक तूफान आने के कारण, ओले, हवा आने के कारण फसल बर्बाद हो गई है और कर्ज लेकर फसल को लगाए थे। कर्ज लगभग 50-60 हज़ार का लिया था और फसल बर्बाद 20 हज़ार के लगभग हो चुकी है बर्बाद। कितने एकड़ पे आपने लगाया था और जो फसल जो बर्बाद हुई है वो किस तरीके से? 5 एकड़ में फसल लगाया था और अचानक हवा तूफान आने के कारण गेहूं पूरी आड़ी हो चुकी है और ओले के कारण पूरी बर्बाद हो गई है। क्या मांग करते हैं आप प्रशासन से? प्रशासन से यही मांग है कि हम किसान भाइयों को मदद मिले और कहाँ कहाँ ओलावृष्टि हुई है गाँव पे? ओलावृष्टि गांव के अदर गांव में भी हुई है, जैसे सिंगोड़ी, रजोला, बड़े गांव, पटनिया, भजिया, बांका मुकासा, राजाखो, ढाना आदि। देखिए, बिल्कुल साफ तौर पर देखा जाए तो किसान जो फसल लगाता है वो चाहता है कि अच्छा दाम मिले, जिससे वो कर्ज से जो मुक्त हो सके। हालांकि छिंदवाड़ा जिले के आसपास के कई ग्रामीण इलाकों में ओलावृष्टि के चलते किसान की जो फसल है वो काफी बर्बाद हुई है। अब किसान ने भी प्रशासन से मांग की है कि उनको मुआवजा दिया जाए, जिससे वो जो फसल नुकसान हुआ है उसकी भरपाई की जा सके। तौफीक मिस्किनी, BSTV, छिंदवाड़ा। और